साइंटिस्ट को एक ऐसा बर्ड मिला जो बहुत ही ज्यादा अजीब था। ये एक साइड से मेल था और एक साइड से फीमेल। ये ऐसा लगता था जैसे कि साइंटिस्ट ने इन्हें मर्ज कर दिया हो। ये ऐसा है जैसे दो जुड़वा बच्चे हो। और साइंटिस्ट कहते हैं इसके पीछे का रीजन है रेडिएशन। फोन के रेडिएशन की वजह से ये बर्ड पेट में ही अंडे के साथ मर्ज हो गया और उसकी वजह से ये ऐसी अजीब चीज हो गई है। हमारे व्यूअर्स में से बहुत ही कम ही लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, तो जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को भी दबा देना।